نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم। سورة النبا کا جو آغاز ہے اس کی ہم آج انشاءاللہ آغاز کی جو پانچ آیات ہیں اس کو پڑھیں گے۔ ان پانچ آیات میں جو پیچھے حالات نظر آ رہے ہیں، جو کیفیت نظر آ رہی ہے، اس کو انشاءاللہ ہم سمجھیں گے۔ عم یتساءلون، سورہ نبا کا آغاز ہے عم یتساءلون، اسی سے پارے کا نام ہے، اس سورت سے آخری پارے کا آغاز ہوتا ہے جسے ہم عمّا پارہ کہتے ہیں۔ تو جو پہلا ورڈ ہوتا ہے، پہلی پارے کا پہلا ورڈ، اس سے نام رکھا جاتا ہے پارے کا۔ تو سورہ نبا پہلی سورت ہے، اس کا پہلا ورڈ ہے عمّا، اس کا مطلب ہوتا ہے کس چیز کے بارے میں۔ یہ دو لیٹرز ہیں، دو حرف ہیں جنہیں ملا کر ایک بنا دیا، ایک عن اور ایک ما، کس چیز کے بارے میں، اردو میں ہم اس کو کہیں گے کس چیز کے بارے میں۔ عما یتساءلون، یہ لوگ سوال پوچھ رہے ہیں آپس میں ایک دوسرے سے، یا محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد کے صحابہ سے سوال جواب ہو رہا ہے، چہمے گوئیاں ہو رہی ہیں، کس چیز کے بارے میں لوگ آپس میں پوچھ رہے ہیں۔ عما یتساءلون، کس چیز کے بارے میں یہ سوال پوچھے جا رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سے یہ دعوت دینا شروع کی ہے تو پورے مکہ میں، چاہے کوئی بیٹھک ہو، چاہے کوئی کاروبار کی جگہ ہو، کوئی گھرانہ ہو، ہر جگہ پر یہی بات ہو رہی ہے کہ یہ محمد نے کیا بات کہی، یہ کیا کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ عم یتساءلون عن النبا العظیم، نبا کہتے ہیں خبر، عن النبا العظیم، وہ عظیم خبر، کس چیز کے بارے میں لوگ ایک دوسرے سے سوال کر رہے ہیں۔ عن النبا العظیم، اس عظیم خبر کے بارے میں۔ عظیم خبر کیا ہے؟ قیامت آئے گی، عظیم خبر۔ ایک خبر تو لوگوں کو پتا ہے کہ ہمیں مرنا ہے، اس کے بارے میں وہ چونکے نہیں ہیں، یہ تو ان کو پتا ہے۔ اصل خبر یہ ہے کہ دوبارہ زندہ کیے جاؤ اور حساب دینا پڑے گا، اور ناکام ہو گئے تو ہمیشہ کی جہنم ہے، اور کامیاب ہو گئے تو ہمیشہ کی جنت ہے۔ یہ ہے خبر، اس کو کہا گیا خبر۔ خبر کیا ہوتا ہے؟ ایسی بات جو ہمیں معلوم نہیں ہے، کوئی آ کے ہمیں بتائے کہ فلاں ہو گیا ہے، فلاں واقعہ ہونے والا ہے، جو ہمیں پہلے پتہ نہ ہو۔ تو ایک خبر دی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور اس نے ہلا کے رکھ دیا ہے اس وقت مکے والوں، چاہے سردار ہوں، چاہے کوئی عام آدمی ہو، چاہے کاروباری ہو، یا کوئی مزدور ہو، غلام ہو، ہر آدمی یہی سوال کر رہا ہے کہ یہ کیا بات ہو گئی۔ اگر یہ کوئی ہلکی بات ہوتی تو اتنی چہمے گوئیاں نہیں ہوتی، اس بات میں جان بہت ہے۔ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے، حساب کتاب ملے گا، نیک لوگوں کو انعام ملے گا، گنہگاروں کو سزا ملے گی، یہ بات ایسی ہے کہ دل کو لگتی ہے۔ بات تو ٹھیک ہے، ہونا تو چاہیے، اسی لیے، حالانکہ ایمان نہیں لا رہے لیکن سوچنے پر مجبور ہو گئے، تو ہر کوئی اس بارے میں بات کر رہا ہے، بحث کر رہا ہے، سوالات پوچھ رہا ہے کہ اچھا تو پھر یہ کیسے ہوگا، پھر وہ کیسے ہوگا، دوبارہ کیسے زندہ ہوں گے، ہم تو مر کے ہڈی ہڈی ہو جاتے ہیں، ہڈیاں سوکھ جاتی، وہ کیسے کھڑا ہوگا، ہمارے آبا اجداد مر گئے، آج تک کوئی زندہ نہیں ہوا، اس طرح کے سوالات، پھر یہ کیسے ہوگا، پھر وہ کیسے ہوگا۔ کیونکہ لوگ اصل میں اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ ہاں بات تو ٹھیک ہے لیکن سنی نہیں۔ انہوں نے کہا ہم نے تو یہ کبھی سنا ہی نہیں، یہ کیا عجیب بات ہے، حساب کتاب، سزا ملے گی ظالموں کو اور نیک لوگوں کو جزا ملے گی۔ عم یتساءلون، کس چیز کے بارے میں لوگ پوچھ رہے ہیں۔ عن النبا العظیم، اس عظیم خبر کے بارے میں۔ الذی ہم فیہ مختلفون، وہ خبر جس کے بارے میں یہ خود آپس میں اختلاف میں پڑے ہوئے ہیں، آپس میں اختلاف ان کے درمیان ہو رہا ہے،
लोग कह रहे हैं बात तो ठीक है, समझ में आती है, कुछ कह रहे हैं नहीं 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 होगा कभी भी। कुरान में दोनों चीज़ें बयान हुई, हाई हाथ अलिमा तो आदून, नामुमकिन नामुमकिन जो वादा तुम कर रहे हो ही नहीं सकता। और वादे कर करके कसमें खा खा कर लोगों से कहते हैं बस यही ज़िंदगी ज़िंदगी है, मरने के बाद कुछ नहीं, लोगों से कसमें खा खा कर कहते हैं। और जिनको बात दिल को लग रही है वो कह रहे हैं लेकिन ये बात तो है, ऐसा भी है। वो दलाइल क्या है वो इंशाल्लाह भी हम देखेंगे। अम्मा यतसाअलून अनिन नबअल अज़ीम अल्लज़ी हुम फीही मुख्तलिफून कल्ला सयअलमून, खबरदार इन्हें पता चल जाएगा। सयअलमून अन करीब इन्हें पता चल जाएगा। सुम्मा कल्ला सयअलमून, फिर हरगिज़ नहीं इन्हें पता चल जाएगा। एक वक्त आएगा कि हर आदमी को नज़र भी आ जाएगा, यकीन भी आ जाएगा, पता भी चल जाएगा। कुछ देर की बात है। ये है पांच आयात, इसके पीछे एक पूरा पस मंज़र है, एक पूरा माशरा है। उसको समझने के लिए हमें मक्का के शहर को समझना पड़ेगा। ये बहुत गैर मामूली शहर है। आज जब हम कुरान को पढ़ रहे हैं या हम कोई वाकया सुनते हैं तो हम उसे अपने हालात से कंपेयर कर रहे होते हैं, करना भी चाहिए, लेकिन काफ़ी फ़र्क है मक्के के माहौल में और आज के काफिरों में। आज एक काफिर अक्सर एथियस्ट हैं या वो सामने ऐसे शो करते हैं, या कोई ईसाई है या कोई है। मक्का बड़ा ख़ास था। मक्का अल्लाह सुबहान व तआला ने कुरान में फरमाया इन अव्वल बैतिन वुदिअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्का, पहला इबादत का घर जो अल्लाह ने लोगों के लिए बनाया वो था जो मक्का में था। यानी जब से इंसान आया है तो इबादत के लिए कोई अगर बिल्डिंग बनाई गई, कोई मस्जिद बनाई गई, कोई इबादत की जगह बनाई गई तो वो काबा है जो मक्का में है। ये बात हमें पता है कि आदम अलैहिस्सलाम से काबा मौजूद है, लोग वहाँ जाते भी थे हज करने और वो क़िबला भी था। जितने रसूल नबी आए उन सब का क़िबला खाने काबा था। और ये भी हमें मालूम है कि वहाँ कोई रहता नहीं था, वो था रेगिस्तान, पानी भी नहीं था वहाँ, कोई घास भी नहीं थी, कोई कीड़ा भी नहीं था, कोई परिंदा भी नहीं था, बस एक काबा था रेगिस्तान में। लोग वहाँ जाते थे उसको विज़िट करने, वहाँ से गुज़रते थे लेकिन वहाँ कोई रहता नहीं था। आदम अलैहिस्सलाम से इसको बना दिया गया मुबारक जगह, एक बाबरकत घर, पुरअमन जगह। कुरान है, कुरान हकीम में ये सब तफासिल इसके लिए बयान की गई। फिर इसको शहर बनाने के लिए, इसको आबाद करने के लिए अल्लाह ने अपने खलील को भेजा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम कई हज़ार साल बाद पैदा हुए आदम अलैहिस्सलाम के, खाने काबा तब से मौजूद है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भेजा कि आप अपने बिल्कुल छोटे बच्चे, दूध पीते बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को वहाँ छोड़ के आ जाए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस्माईल अलैहिस्सलाम को वहाँ छोड़ के उनकी वालदा के साथ वापस आ गए और दुआ भी की जो कुरान में आता है, रब्बी इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियति बिवादिन ग़ैरी ज़ी ज़रअइन इंद बैतिकल मुहर्रम, क्या परवरदिगार मैंने अपनी औलाद को तेरे बाबरकत मोहतरम घर के पास छोड़ दिया है, ऐसी वादी में, ग़ैर ज़ी ज़रअइन, जहाँ कुछ उगता नहीं। एक ऐसी वादी है जहाँ कुछ उगता नहीं है, जहाँ तेरा काबा है वहाँ मैं छोड़ के आ गया हूँ। कुछ उगता किस लिए नहीं है कि पानी नहीं है, मुस्तकिल पानी का कोई सोर्स नहीं। और फिर क्या हुआ, इस्माईल अलैहिस्सलाम के मौजज़े से, उनकी एड़ियों से अल्लाह ने आब जमज़म जारी कर दिया। ये बात हमें मालूम है और वो आज तक जारी है। तो एक सोर्स ऑफ वाटर आ गया, उससे क्या हुआ, लोग वहाँ आना शुरू हो गए, वहाँ आबाद होना शुरू हो गए और वो एक शहर बन गया। तो काबा पहले, शहर बाद में, इबादत की जगह पहले, आबादी बाद में, और आबादी की बुनियाद भी मौजज़ाना। ये पूरा शहर ही मौजज़ा है, टोटल मौजज़ा है। खाने काबा मौजज़ा है, आब जमज़म मौजज़ा है, इसकी सोर्स ही मौजज़ा है। फिर इस्माईल अलैहिस्सलाम वहीं बड़े हुए, फिर कुरान में वाक़यात हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दोबारा भेजा कि इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा कर दें, अल्लाह सुबहाना व तआला ने इस्माईल अलैहिस्सलाम को बचा लिया और एक मेंढा ज़िबा हो गया, इस्माईल अलैहिस्सलाम वहीं थे। ये भी एक अल्लाह ने एक बड़ी यहाँ पर मुआवजा किया है, एक बहुत बड़ा नेकी का काम यहाँ पर क़यामत तक के लिए निशानी बनाया। उसके बाद दोबारा भेजा इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कि इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर खाने काबा को तामीर करें, उसको रिपेयर करें।
तो दोनों ने, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने मिलकर उसको किया। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम चले गए फ़लस्तीन, इस्माईल अलैहिस्सलाम वहीं रहे, वहीं बड़े हुए, वहीं शादी की, वहीं इंतकाल हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि जब ये शहर बना था पहली बार और इस शहर की बुनियादों में दो नबियों की मेहनत है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, इस्माईल अलैहिस्सलाम की, उनकी तालीम में, उनकी तरबियत में, यानी जो पहले पहले लोग थे मक्का के जो यहाँ के आबाद हुए, उनकी तालीम और तरबियत की है इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने। तो जाहिर सी बात है कि उन्होंने सब कुछ सिखाया था, एक अल्लाह है, उसके साथ कोई माबूद नहीं, यही सिखाया था। ये ज़िंदगी असल ज़िंदगी नहीं है, ये इम्तिहान है, तुम्हारा हर अमल गिना जा रहा, मरने के बाद हिसाब देना है, और हमेशा की जन्नत है हमेशा की जहन्नम में, यही सिखाया था, यही सारी तालीमात थी। फिर हलाल और हराम सिखाया था, कौन सा जानवर खा सकते हैं, कौन सा नहीं खा सकते, जानवर को ज़िबा किया जाए तो अल्लाह का नाम लिया जाएगा, ये भी सिखाया था। फिर हज करना सिखाया, उम्रा करना सिखाया, नमाज पढ़ना सिखाया, पूरी शरीयत भी सिखाई। फिर ये कि 12 महीने में से 4 महीने मोहतरम महीने हैं, ये सारी तालीमात सिखाई, पूरी शरीयत सब कुछ सिखा कर। लेकिन फिर इस्माईल अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, और इस्माईल अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद तकरीबन 2,500 साल तक मक्का में कोई और नबी नहीं आया, जिसकी वजह से शैतान ने इन तालीमात में तब्दीलियां पैदा करना शुरू कर दी। सबसे पहले बुतों को लेके आया, अल्लाह के साथ और भी बुत हैं, आखरत को भुला दिया। शैतान के प्राइमरी टारगेट है, हमारे खिलाफ भी उसका प्राइमरी टारगेट है, आखरत को भूल जाए, यही दुनिया की ज़िंदगी सब कुछ बना दिया जाए। आखरत को ऐसा भुलाया उसने, ऐसा भुलाया कि 2,500 साल के बाद लोगों को याद भी नहीं है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ये भी सिखाया था। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर बता रहे हैं कि आखरत आएगी, तो लोग ऐसे एक्ट कर रहे हैं कि जैसे ये क्या है, बल्कि कुरान में यहाँ तक कहा उन्होंने कि ये तो हमने कभी सुना ही नहीं। 2,500 साल में शैतान ने ऐसी तब्दीली की उनके मज़हब की कि उनको ये याद ही नहीं, बुनियादी पॉइंट भूल गए। और मसला क्या होता है जब कोई आखरत भूल जाए फिर भी दीनदार हो, हज करे, नमाज पढ़े, हाजियों की खिदमतें करे, दीन के लिए अल्लाह के नाम पर जाने देने को तैयार हो। आप इनकी तारीख पढ़ेंगे इस्लाम से पहले तो इनकी इस बात पर जंगें हो जाती थी। हजरे अस्वद का वाकया हमें याद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 35 साल थी। वो पूरा वाकया भी आप सुनेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये किस कदर मजहबी लोग हैं, किस कदर दीन इनके अंदर है, किस कदर अल्लाह को याद रखने वाले लोग हैं। लेकिन टेढ़ है। खाने काबा की तामीर का वाकया क्या है कि उन्होंने कहा भाई ये इसकी दीवारें बोसीदा हो रही हैं, इसको रिपेयर करना है, रिपेयर करने के लिए पहले तोड़ना पड़ेगा, पहले तो चंदा किया जाए। तो ऐलान कर दिया गया कि सब सिर्फ जायज़ रकम लेकर आएँ, हराम रकम को चंदे में ना शामिल किया जाए, क्योंकि काम बड़ा नेक है। तो अगर किसी ने सूद से पैसे कमाए, शराब से पैसे कमाए, बुतों को बेच के पैसे कमाए, या और कोई नाजायज़ उसकी सोर्स ऑफ इनकम है, तो वो चंदा ना दे। इसी वजह से पैसे कम भी पड़ गए, तो खाने काबा को कम तामीर किया गया, इसलिए वो हतीम का एरिया छोड़ दिया गया। अब जब हो गए, इतना काम हो गया, तो अब दीवार गिराने की बारी आई, तो अब सब डर रहे हैं, सब हथौड़े लेके आ गए, लेकिन पहला हथौड़ा कौन चलाए, क्योंकि उनको अबराहा का वाकया याद है कि एक बादशाह खाने काबा को गिराने आया था हाथी लेकर, 60,000 का लश्कर, उसमें 13 हाथी, कई घोड़े, मगर क्या हुआ, अल्लाह ने अजाब, परिंदे आए, पत्थर मार के चले गए। ये वाकया कितना बड़ा मौजज़ा है, ये मक्के वालों ने अपनी आंखों से देखा है, वो रोज़ाना मौजज़े देखते थे, मक्के वालों के लिए मौजज़ा कोई बात ही नहीं, वो अल्लाह के आला कुल्ली शैन कदीर होने को बड़े आराम से समझते थे कि ये आया हुआ है खाने काबा को गिराने, तो अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कोई बात नहीं, हम कर देते, अल्लाह खुद बचा लेगा। अल्लाह ने बचा भी लिया, उनका ठीक है, खाली हो गया, वापस आ गए, मक्का खाली कर दिया था कि ये आ रहे हैं और अल्लाह ताला इन पर अजाब नाजिल करेगा, लिहाजा हम हट जाते। तो अल्लाह ने अजाब नाजिल किया, वो वापस आ गए मक्का में, और दोबारा नॉर्मल रूटीन ज़िंदगी शुरू हो गई उनके लिए। ये है मुआवजा। अब जब खाने काबा को तामीर, यानी 35 साल बाद रसूलुल्लाह की पैदाइश हुई है इस वाक़े पर, वाक़े फील पर, हाथी वाले वाक़े पर, जब आपकी उम्र 35 साल है, जब खाने काबा को रिपेयर करने की बात हो रही है, तो लोग डर रहे हैं, पहला हथौड़ा चलाएंगे अजाब आ जाएगा,
तो एक आदमी खड़ा हुआ, उसने कहा कि ऐ अल्लाह हमारी नीयतें अच्छी हैं, हम इसको तोड़ रहे हैं दोबारा तामीर करने के लिए, माज़ल्ला गिराने के लिए नहीं कर रहे। और उसने एक हथौड़ा मारा और सब पीछे हट गए। कल सुबह तक देखते हैं अगर ये ज़िंदा रहा, इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने इजाज़त दे दी। अगर इस पर कोई अजाब आ गया, इसका मतलब हम ये नहीं कर सकते। और सुबह देखा कि वो बंदा सही सलामत है, तो सब ने फिर तोड़ना शुरू किया और उसकी बुनियादों तक पहुँचे, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की अपने हाथों से रखी हुई बुनियादें थीं। जब वहाँ एक हथौड़ा पड़ा है तो जलजला आ गया, धुआं धुआं हो गया। रेगिस्तान में जैसे जलजला आए, हिले ज़मीन, तो धुआं धुआं हो जाता है। फिर जब वो बैठा है तो पता चला है कि ये गलत जगह हथौड़ा पड़ गया। वहाँ तक बस किया, फिर वहाँ से दीवारें उन्होंने तामीर करना शुरू की। हजरे अस्वद तक पहुँचे तो क्या हुआ, हर कबीला कहता है हम रखेंगे, हमारे कबीले को सआदत मिलेगी और इसके लिए जाने देने को तैयार। खून का प्याला ला के रख दिया है मताफ में, जहाँ तवाफ होता है, कि हम देखते हैं कौन उठाता है पत्थर, हम रखेंगे वरना आज यहाँ जाने दे देंगे। ये लोग हैं, जाने तो कोई मसला ही नहीं, दीन के लिए जाने देने को ऐसे तैयार, लेकिन ये क्या है, आखरत नहीं है। लेकिन आप सोचें, ऐसे लोग जो इतनी कुर्बानियाँ देने को तैयार हैं, आखरत को नहीं मानते। जब आखरत को नहीं मानते तो होता क्या है, इसका मतलब तो ये हुआ कि ये जितने काम हो रहे हैं सब दुनिया के लिए हो रहे हैं। हज भी दुनिया के लिए हो रहा है, हाजियों की खिदमत भी दुनिया के लिए हो रही है, ये जो सर्फ मिल जाए कि हजरे अस्वद हम लगाएं, ये भी दुनिया के लिए हो रहा है। दीनी काम सारे दुनिया के लिए। ये है टेढ़, ये है मसला जो सूरतुल माउन का टॉपिक है, जब वहाँ पहुँचेंगे तो करेंगे। और ये पक्के हैं अपने दीन में, वो कहते हैं हमें मालूम है दीन क्या है। बाकी सारी दुनिया को अजम कहते थे, अपने आप को अरब कहते थे, बोलना सिर्फ हमें आता है। और इनके अंदर एक तकब्बुर था कि दीन हमारे पास है, खाने काबा हमारे पास है, ये बाकी है तो सुपर पावर, रोमन और फारसी, फारस सुपर पावर थे, लेकिन उनको ये अजमी कहते थे कि दीन पर तो हम हैं, अल्लाह का घर तो यहाँ है और पक्के बड़े हैं इस पर। अब जब इनकी इसलाह की जा रही है, कुरान हकीम नाजिल होकर इनकी इसलाह कर रहा है कि तुम्हारी कुछ बातें ठीक हैं लेकिन कुछ बातें बहुत गलत हैं। जो बातें ठीक हैं वो क्या है, कि ये काबा वाकई अल्लाह का घर है, वाकई इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया है, हज वाकई उन्होंने सिखाया है, नमाज भी उन्होंने सिखाई है, हलाल हराम भी सिखाया है। लेकिन जो बातें गलत हैं वो क्या हैं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, ये बुत तुम बाद में शामिल किए हैं तुमने, और आखरत की ज़िंदगी असल है। जो नेकी की जाए दुनिया के लिए वो काबिल कबूल नहीं है। और सबसे बड़ी बात, जालिमों को सज़ा मिलेगी, नेक लोगों को जजा मिलेगी, इनाम मिलेगा। ये वो बात थी जिसने नेकों को बहुत खुशखबरी सुनाई और जालिमों के लिए ये बड़ी वार्निंग थी। इसलिए रसूलों का जिक्र आता है बशीरा व नज़ीरा, खुशखबरी देने वाले, डराने वाले। खुशखबरी उन लोगों के लिए जो बेचारे ग़ुलाम हैं, जो बहुत नेक हैं, अपना काम दयानतदारी के साथ करता है लेकिन दुनिया में जलील व ख्वार होता है। जैसे हमारे यहाँ भी, जो आदमी रिश्वत ना दे, जो आदमी सीधा सादा हो, जो सच्चाई के साथ चले, उसको कोई इनाम नहीं मिलता, उसको तो रुसवाई मिलती है। और जो जालिम हैं, जो करप्ट हैं, जो ताकत का गलत इस्तेमाल करते हैं, दूसरों के पेट काट के अपने तिजोरियाँ भरते हैं, उनको कोई सज़ा नहीं मिलती। उनके लिए वार्निंग है कि सज़ा मिलेगी। और वो बेचारा गरीब जो नेकियां, ऐसी नेकियां जो किसी को पता भी नहीं, किसी गरीब की मदद कर दी रात के अंधेरे में, किसी का इलाज करवा दिया है, कोई नमाज पढ़ रहा है रात को सिर्फ अल्लाह के लिए, उसको कोई लिख नहीं रहा, कोई रिकॉर्ड नहीं कर रहा उसको कि मैंने ये काम किए हैं कि इसका इनाम मिले, उसके लिए खुशखबरी है, हर चीज़ रिकॉर्डेड है। तुम्हारा कोई ऐसा लम्हा, कोई ऐसी छोटी से छोटी नेकी जो तुमने कभी भी की हो, उस सब का तुम्हें इनाम मिलेगा। कितनी बड़ी खुशखबरी है और कितनी बड़ी वार्निंग है उनके लिए जो जालिम है। अब जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात कर रहे हैं तो जितने जालिम हैं वो सब हिल गए और उन्होंने एक पूरी तहरीक चलाई रसूलुल्लाह को रोकने के लिए, इस दावत को रोकने के लिए। और जितने नेक लोग हैं उन सबके दिल की आवाज़ थी कि हाँ बात तो ठीक है, होना तो यही चाहिए, नेक लोगों को इनाम मिलना चाहिए, बुरों को सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन ईमान नहीं ला पा रहे, क्यों? क्योंकि पक्के बड़े हैं, अपने ये आबा व अजदाद से चलते हुए दीन पर इतने पक्के हैं कि ईमान नहीं ला पा रहे, लेकिन बात इनको सही लग रही है कि वो ऐसा होना चाहिए।
तो एक बहस छिड़ गई थी मक्का में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी है, कुछ लोग ईमान ले आए, 40 सहाबा ईमान ले आए शुरू शुरू में। वो कहीं काम करते थे, कोई उनके दोस्त थे, वो उनसे जाकर उनको दावत देते थे, तो उनके बात दिल को लगती थी लेकिन जहन कबूल नहीं कर रहा कि क्या मतलब हमारा ये आबाओ अजदाद इतने अरसे से हमें गलत दीन बता रहे थे। फिर उनके इसलिए वो सवाल जवाब, कोई सवाल करता है समझने के लिए, कोई सवाल करता है बहस करने के लिए, कोई सवाल करता है रिजेक्ट करने के लिए कि नहीं नहीं ये सब गलत है, ये कैसे हो सकता है, मरने के बाद हम कैसे ज़िंदा किए जाएंगे। ये सब मक्का में हो रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी पुरजोर दावत दी है आखरत की कि पूरे शहर में ये टॉपिक बन चुका है। आज हमें भी चाहिए कि हम इस पर गौर करें। हम भी दीनी मजहबी लोग हैं, हम भी नमाज़ें पढ़ते हैं, हज भी करते हैं, रसूमात तो बहुत हैं। कोई मर जाए तो उसकी रसूमात हैं तदफीन की और हर चीज़ की, कोई पैदा हो जाए तो रसूमात हैं उसके अकीका करने की और फलां की। लेकिन ये हम क्या आखरत को भी हम ऐसे ही समझते हैं जैसे वो है? क्या हमारे सारे काम अल्लाह के लिए आखरत के लिए हैं या हम आखरत को भूले हुए पता ही नहीं? हाँ होगी। जब ये हो जाता है तो फिर दुनिया दीन के काम भी दुनिया के लिए होते चले जाते हैं। ये है गड़बड़। पुरजोर दावत थी है कुरान में। कुरान हकीम को अगर हम अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बना लें तो हमारी बिल्कुल यही कैफियत हो जाएगी जो उस वक्त मक्के वालों की थी। अम्मा यतसाअलून, किस चीज़ के बारे में सवालात हो रहे हैं, एक दूसरे से पूछ रहे हैं, रसूलुल्लाह और सहाबा से पूछ रहे हैं। अम्मा यतसाअलून, किस चीज़ के बारे में लोग आपस में सवाल कर रहे हैं? आनिन नबइल अज़ीम, उस बड़ी ख़बर के बारे में। अल्लज़ी हुम फीही मुख्तलिफून, जिसके बारे में ये आपस में इख्तलाफ में पड़े हुए। कल्ला सयालमून, हरगिज़ नहीं इन्हें पता चल जाएगा। थुम्मा कल्ला सयालमून, फिर हरगिज़ नहीं इन्हें पता चल जाएगा। इंशाल्लाह हम इसके आगे की आयात अगले जुम्मे में पढ़ेंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि हमें समझने की अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। बारकल्लाहु लि व लकुम व लिसाहिरिल मुस्लिमीन व मुस्लिमात।